मेरा नाम सारा है। मैं एक साधारण से घर की लड़की थी। हम 3 बहनें थीं और मैं सबसे छोटी थी। मेरी बड़ी दोनों बहनों की शादी हो चुकी थी, सिर्फ मेरी शादी बाकी थी। जब मेरी उम्र 18 साल भी पूरी नहीं हुई थी, तब मेरे घर वालों ने मेरी शादी की तैयारी शुरू कर दी। हमारे घर से कुछ दूरी पर मेरी छोटी मौसी का घर था। हम कभी-कभी मौसी के घर जाया करते थे। जब मेरी बहनें ससुराल से मायके आतीं, तो हम सब मौसी के घर एक साथ जाते थे। मेरी मौसी की भी 2 बेटियां थीं, जो मेरी हम उम्र थीं। मौसी की बड़ी बेटी का नाम उषा था। उषा और मेरी बहुत अच्छी दोस्ती थी, क्योंकि हम दोनों ने कुछ साल एक ही स्कूल में पढ़ाई की थी। मैंने किसी तरह माध्यमिक परीक्षा पास की थी, जबकि उषा की शादी 1 साल पहले ही हो चुकी थी। मुझे ये भी नहीं पता था कि शादी के बाद गृहस्थी कैसे संभाली जाती है या पति के साथ कैसे व्यवहार किया जाता है। शादी के बाद पति पत्नी के बीच जो प्यार और शारीरिक संबंध बनते हैं, उसके बारे में भी मुझे कोई जानकारी नहीं थी। जब मेरी शादी तय हुई, तो मेरी माँ ने मुझे कुछ समय के लिए मौसी के घर रहने के लिए भेज दिया। उस समय उषा भी मौसी के घर आई हुई थी। माँ चाहती थी कि मैं वहाँ रहकर गृहस्थी की समझदारी सीखूं। मुझे ये सब समझाने के लिए मेरी माँ ने मौसी से बात की थी, क्योंकि मेरी माँ को पता था कि मेरे अंदर अभी भी बचपना है। माँ के साथ जितनी मेरी खुली बात नहीं होती थी, उतनी मौसी के साथ होती थी। जो बातें मैं माँ को नहीं बता पाती थी, वो मैं मौसी से कह देती थी। मैं एक साधारण घर की लड़की थी, इसीलिए मेरी शादी भी एक साधारण से परिवार में हुई थी। मेरे पति 3 भाइयों में सबसे छोटे थे। मेरे माँ बाप मेरी शादी को बड़े धूमधाम से नहीं कर पाए, क्योंकि उन्होंने मेरी दोनों बहनों की शादी में पहले ही काफी खर्च किया हुआ था। मेरी शादी साधारण तरीके से हुई। पिताजी ने शादी के बाद जो कुछ भी उनसे हो सका, मुझे उतना दिया। दहेज के तौर पर उन्होंने एक अलमारी, एक टीवी और एक बिस्तर दिया था। लड़के वालों ने भी कुछ मांग नहीं रखी थी। उन्होंने बिना किसी शर्त के शादी तय की थी। मेरे पति का नाम राज था। शादी के बाद जब मैं ससुराल आई, तो शुरू में सब कुछ अच्छा लग रहा था। धीरे धीरे मुझे घर के सदस्यों और उनके स्वभाव को समझने का मौका मिला। क्योंकि मेरी उम्र कम थी, इसीलिए गृहस्थी की जिम्मेदारी संभालने में मुझे मुश्किल होती थी। 18 साल की उम्र में घर संभालने की जिम्मेदारी के लिए मैं पूरी तरह से तैयार नहीं थी। शादी की रात मैं घूंघट डालकर बिस्तर पर बैठी थी। फूलों से सजी इस रात में क्या होता है, ये सारी बातें उषा और मौसी ने मुझे पहले ही समझा दी थी, इसीलिए मुझे सब कुछ पता था। मैं अपने पति का इंतजार करते हुए दरवाजे की तरफ देख रही थी। थोड़ी देर के बाद मैंने देखा कि वे कमरे में आए, लेकिन मेरी तरफ एक बार भी नहीं देखा। गांव में सब कहते थे कि मैं बहुत सुंदर हूँ, इसी वजह से मेरे माता पिता ने मेरी शादी जल्दी कर दी थी, क्योंकि वे डरते थे कि कहीं किसी की बुरी नज़र न लग जाए। मैं भी जानती थी कि मैं सुंदर दिखती हूँ, लेकिन शादी की रात मेरी सुंदरता की तारीफ करना तो उन्होंने मेरी तरफ देखा तक नहीं। वे चुपचाप बिस्तर पर आकर लेट गए। मैंने सोचा कि शायद वे बहुत थके हुए हैं। फिर मैंने भी अपने कपड़े बदलकर हल्का नाइट ड्रेस पहन लिया और सो गई। सुबह जब नाश्ते के बाद उषा का फोन आया, तो उसने मुझसे पूछा कि रात सब कुछ ठीक रहा या नहीं। तो मैंने उसे ये बताया कि रात को कुछ भी नहीं हुआ। ये सुनकर उषा हैरान रह गई और कहने लगी कि अरे क्या, रात को कुछ भी नहीं हुआ? लेकिन सुहाग रात की रात के लिए तो लड़के लड़कियों से भी ज्यादा एक्साइटेड होते हैं। उषा से थोड़ी देर बात करने के बाद मैंने फोन रख दिया। उस दिन पूरा दिन मेरी सास के साथ बीत गया। मेरे ससुराल में मेरे देवर भी थे, लेकिन बड़े जेठ की अभी शादी नहीं हुई थी। मैंने सुना था कि वे अपनी शादी से पहले अपने छोटे भाइयों की शादी करना चाहते हैं, उसके बाद खुद शादी करेंगे। मेरे ससुर का तो काफ़ी पहले ही देहांत हो चुका था। शादी के पहले दिन सबको देखकर सब कुछ अच्छा लग रहा था, लेकिन पता नहीं क्यों मेरे जेठ हमेशा गंभीर और गुस्से वाले लगते थे। उस दिन मैंने महसूस किया कि वे स्वभाव से बहुत सख्त हैं। मैं घर में सबसे छोटी थी और मेरे पति मुझसे लगभग 8 साल बड़े थे। मैंने सोचा कि पहले दिन जो हुआ सो हुआ, शायद आज मेरे पति मुझे समय देंगे। लेकिन उस दिन भी वे देर रात घर आए। मैं उनके लिए खाना लेकर बैठी थी। उन्होंने आते ही कहा कि सारा, मैं कुछ नहीं खा सकता, मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही है, इसीलिए मैं सोने जा रहा हूँ। मैंने सोचा कि चलो, आज कम से कम उन्होंने मुझसे 2 बातें तो की। इसी बात से मैंने अपने दिल को तसल्ली दे दी। उस रात भी कुछ नहीं हुआ। मैंने खाना खाया और सोने चली गई। मेरी सास बहुत बूढ़ी थी, इसीलिए उन्होंने पहले ही दिन मुझसे कहा था कि बहू, अब से मैं तुम्हारे काम में थोड़ा बहुत मदद करूंगी, लेकिन घर की सारी जिम्मेदारी तुम्हें ही उठानी पड़ेगी।
इसमें मुझे कोई आपत्ति ही नहीं थी, बल्कि मैं खुश थी कि मेरी सास ने मुझे घर की जिम्मेदारी दी थी। मेरा छोटा देवर कॉलेज में पढ़ाई करता था और वो मुझसे बहुत बातें करता था। ससुराल में 2-3 दिन बिताने के बाद मैंने समझ लिया था कि तीनों भाई बिल्कुल अलग स्वभाव के हैं। इनके स्वभाव और व्यवहार में ज़मीन आसमान का अंतर था। मेरे जेठ के बारे में मुझे समझ नहीं आता था कि वे हमेशा इतने गंभीर और उदास क्यों रहते थे। पहले तो मुझे लगा कि शायद वे मुझे पसंद नहीं करते, इसीलिए मुझसे दूरी बनाकर रखते हैं। मैं घर में नई बहू थी, इसीलिए थोड़ा अकेलापन महसूस कर रही थी। हालांकि मेरी सास बहुत अच्छी थी। उधर उषा हर दिन फ़ोन करके मेरा हालचाल लेती रहती थी। मेरी माँ और मौसी ने पहले ही मुझे समझा दिया था कि ससुराल में हमेशा सास के साथ ही रहना चाहिए। ज़्यादा समय अपने कमरे में बंद रहना अच्छा नहीं माना जाता। इसीलिए जब मेरे पति घर पर नहीं होते तो मैं सास के साथ समय बिताती थी। लेकिन जब मेरे पति घर पर होते तब भी वे मुझ पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते थे। मेरे जेठ पशु चिकित्सक थे और मेरे पति एक कोचिंग सेंटर में पढ़ाते थे। शादी के 3-4 दिन बाद एक रात ऐसा हुआ कि मेरे पति घर देर से लौटे। मैं रात को 11 बजे उनके लिए खाने के साथ कमरे में उनका इंतज़ार कर रही थी। तभी मैंने जेठ के कमरे से किसी के चिल्लाने की आवाज़ सुनी। मैंने हिम्मत जुटाकर दरवाज़ा खोला और आवाज़ सुनने की कोशिश की। तब मुझे एहसास हुआ कि वो मेरे पति की आवाज़ थी। लेकिन इतनी रात को मेरे पति जेठ के कमरे में क्या कर रहे थे और क्यों चिल्ला रहे थे, ये मेरी समझ से बाहर था। डर के मारे मैं वापस अपने कमरे में आ गई और रोने लगी। मुझे इतना डर लग रहा था कि सास के पास जाने की भी हिम्मत नहीं हुई। मेरा पूरा शरीर कांप रहा था और माथे पर पसीना आ गया था। मैं समझ नहीं पा रही थी कि मेरे पति इतनी ज़ोर से क्यों चिल्ला रहे थे। लगभग 15 मिनट तक उनकी चीखने की आवाज़ें सुनाई देती रही, फिर सब शांत हो गया। करीब रात 12 बजे मेरे पति कमरे में आए। वे बहुत थके और कमज़ोर लग रहे थे। मैंने तुरंत उनका हाथ पकड़कर उन्हें अंदर बिठाया और पूछा कि तुम्हें क्या हुआ? तुम क्यों चिल्ला रहे थे और तुम ऐसे लड़खड़ाकर क्यों चल रहे हो? उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि मैं बहुत थक गया हूँ और आराम करना चाहता हूँ। उनकी हालत देखकर मैंने और कुछ नहीं पूछा। वे सीधे बिस्तर पर लेट गए। इसके बाद अक्सर मुझे जेठ के कमरे से मेरे पति के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती, लेकिन मेरे पति ने कभी कुछ नहीं बताया। वे सिर्फ इतना कहते कि मैं बहुत थक गया हूँ। पति की बात सुनकर मैं अक्सर सोचती थी कि आखिर ऐसा क्या है जो मेरे पति अपने बड़े भाई के कमरे में करते हैं और फिर इतने थके हुए वापस आते हैं। समय बीतता जा रहा था, लेकिन शादी के 8-10 दिन बाद भी मेरे पति ने मेरे साथ कोई संबंध नहीं बनाया। जब मैंने ये बात उषा को बताई तो उसने कहा कि ये कैसे हो सकता है? तुम्हारी शादी को 10 दिन हो गए हैं और तुम्हारे पति ने तुम्हें अभी तक ठीक से देखा भी नहीं। उषा ने फिर मुझसे कहा कि अगर तुम्हारे पति का ऐसा बर्ताव है तो हो सकता है कि वे किसी और लड़की के प्यार में पागल हो। इसी वजह से वे तुम्हारे साथ रिश्ता बनाने में इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे। ये सुनकर मैं बहुत परेशान हो गई। उधर हर रात जेठ जी के कमरे से मेरे पति के चिल्लाने की आवाज़ें आती थी। जब भी मैं ये आवाज़ सुनती तो डर के मारे अपने कमरे में चली जाती। मुझे ये सब सुनकर बहुत डर लगता था और हैरानी की बात ये थी कि घर के बाकी सदस्य इस बात पर कोई ध्यान नहीं देते थे। मेरी सास अपने कमरे में ही रहती और देवर भी अपने कमरे में चला जाता। चूँकि मैं नई दुल्हन थी, इसीलिए हिम्मत करके कुछ पूछने या देखने की सोच भी नहीं पाती थी। लेकिन एक दिन मैंने तय किया कि अपनी सास से इस बारे में बात करूंगी। मैंने सोचा उनसे पूछूंगी कि हर रात जेठ के कमरे से मेरे पति के चीखने की आवाज़ क्यों आती है और वे हर बार लंगड़ाते हुए क्यों लौटते हैं। अगले दिन सुबह नाश्ते के बाद जब जेठ घर पर नहीं थे तो मैंने अपनी सास से ही पूछ लिया। मैंने कहा कि माँ जी, मैं हर रात जेठ जी के कमरे से राज के चीखने की आवाज़ सुनती हूँ और वो वहाँ से लंगड़ाते हुए आते हैं। ऐसा क्यों होता है? तो मेरी सास ने कहा कि तुम परेशान मत हो बहू, राज के घुटनों और गर्दन में दर्द है। डॉक्टर ने कहा है कि उसे हड्डियों में कमजोरी है, इसीलिए उसे फिजियोथेरेपी की ज़रूरत है। तुम्हारे जेठ उसे हर दिन एक्सरसाइज करवाते हैं। ये एक्सरसाइज थोड़ी दर्दनाक होती है, इसीलिए वो चिल्ला उठता है, लेकिन ये सब उसकी भलाई के लिए है। मैंने उनकी बात पर विश्वास कर लिया। लेकिन उषा ने मुझे सुझाव दिया कि उनके यहाँ एक वैद्य है जो हर प्रॉब्लम का समाधान निकाल सकते हैं। उसने कहा कि तुम एक बार उनसे मिलकर अपनी प्रॉब्लम का हल पूछ सकती हो। उषा ने मुझसे कहा था कि उस वैद्य के पास जाओ और वो ज़रूर कोई ना कोई उपाय बताएगा।
जिससे मेरा पति मेरे साथ संबंध बनाने को मजबूर हो जाएगा। उसकी बात सुनकर मैंने अपनी सास से कहा कि मैं कुछ दिनों के लिए मायके जाना चाहती हूँ। मेरे पति को तो मुझ में कोई रुचि थी ही नहीं, तो मैं घर पर रहूं या मायके चली जाऊं, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता था। मेरी सास से इजाज़त मिलने के बाद मैं अपने पिता के साथ मायके चली गई। मायके में कुछ दिन रहने के बाद मैं अपनी छोटी मामी के घर चली गई। वहां जाकर मामी और उषा के साथ उस वैद्य के पास पहुंची। मैंने वैद्य को पूरी सच्चाई बता दी कि मेरी शादी को 15-20 दिन हो गए हैं, लेकिन मेरे पति ने अभी तक मुझे छुआ तक नहीं है। ये सुनकर वैद्य ने मुझे एक जड़ी बूटी दी और कहा कि इसे अपने पति के सुबह और शाम के खाने में मिलाकर देना, इससे सब कुछ ठीक हो जाएगा। कुछ दिन मामी के घर रहने के बाद मैं वापस अपने पिता के साथ ससुराल आ गई। ससुराल आकर मैंने अपने पति को जड़ी बूटी देना शुरू कर दिया। चूंकि घर में खाना बनाने और परोसने का काम मैं ही करती थी, इसीलिए ये मेरे लिए आसान था। मेरे पति को ये पता भी नहीं चला कि उनके खाने में कुछ मिलाया गया है। जड़ी बूटी देने के 2-3 दिन बाद अचानक मेरे पति मेरे कमरे में आए और मुझे गले से लगा लिया। शादी के 20-25 दिन बाद ये पहली बार था कि उन्होंने मुझे गले लगाया। ये देखकर मैं बहुत खुश हो गई। मैंने सोचा कि वैद्य की दी हुई दवा ने असर कर दिया। मन ही मन मुझे राहत मिली कि अब मेरे पति मुझे बहुत प्यार करेंगे। उन्होंने मुझे गले लगाते हुए कहा कि सारा, आज मैं बहुत खुश हूँ। ये सुनकर मैंने पूछा कि आपकी खुशी की वजह क्या है। तब राज ने जवाब दिया कि मुझे शहर में एक नौकरी मिल गई है। मैं तुम्हें लेकर यहाँ से चला जाऊँगा। वहाँ हम दोनों को साथ में समय बिताने का मौका मिलेगा। यहाँ घर में भैया, छोटा भाई और माँ है, इसीलिए मैं तुम्हारे साथ खुलकर बात नहीं कर पाता। लेकिन अब मैं तुम्हें वहाँ ले जाकर तुम्हारे साथ समय बिताऊंगा। ये सुनकर मैंने उनसे पूछा, तो क्या इसी वजह से आपने अब तक मेरे साथ कोई रिश्ता नहीं बनाया? उन्होंने कहा कि हाँ, घर में सब साथ रहते हैं और हमारे कमरे भी पास पास हैं। मैं शर्म की वजह से तुम्हारे साथ ज़्यादा बात नहीं कर पाता। फिर उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा, मुझे पलंग पर बिठाया और कहा कि तुम तो बहुत खूबसूरत हो, तुम्हें देखकर कोई भी पागल हो जाएगा। फिर मैं तो तुम्हारा पति हूँ। पहली बार तुम्हें देखकर ही मैं तुम पर पागल हो गया था। मैं बस इस दिन का इंतज़ार कर रहा था कि कब मुझे बाहर नौकरी मिले और कब मैं तुम्हें यहाँ से लेकर जाऊँ। उनकी इतनी प्यारी प्यारी बातें सुनकर मेरा दिल खुशी से भर गया। पति की इतनी मीठी मीठी बातों से मैं तो पूरी तरह पिघल गई थी, जैसे कोई मोम हो। खुशी से मेरे गाल लाल हो गए थे। उनकी नौकरी की खबर सुनकर मैं बहुत खुश थी और मेरे मायके में भी सभी लोग बहुत खुश थे। लेकिन जब ससुराल में मेरी सास, देवर और जेठ को ये पता चला कि मेरे पति को बाहर नौकरी मिल गई है और हम दोनों वहाँ शिफ्ट हो जाएंगे, तो मेरे जेठ ने साफ शब्दों में मना कर दिया। उन्होंने कहा कि बाहर जाकर नौकरी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, जो पैसे यहाँ कमाए जा रहे हैं वही काफ़ी है। शुरू से ही मेरे जेठ मेरे पति के साथ बहुत सख्ती से पेश आते थे। मुझे समझ नहीं आता था कि वे रात में मेरे पति के साथ कैसी फिजियोथेरेपी करते थे, जिसकी वजह से मेरे पति इतने ज़ोर ज़ोर से चीखते और रोते थे। क्योंकि मेरे जेठ घर के बड़े थे, इसीलिए घर में सभी लोग उनसे डरते थे। यहाँ तक कि मेरी सास भी उनकी हर बात मानती थी। इधर मैंने उषा को फ़ोन करके बताया कि वैद्य की दी हुई जड़ी बूटी खाने के बाद मेरे पति में काफ़ी बदलाव आ गया है। उषा ने कहा कि मैं जानती थी कि उस वैद्य की दवा से सब ठीक हो जाएगा। उस दिन शाम को मेरे जेठ कुर्सी पर बैठकर कोई किताब पढ़ रहे थे। उसी समय मेरे पति घर आए और मेरे पास आकर मेरा हाथ पकड़कर बोले कि सारा, तुम्हारे लिए आज मैं एक चीज़ लेकर आया हूँ। पति का ऐसा व्यवहार देखकर मैं बहुत खुश हुई, लेकिन चूंकि जेठ सामने बैठे थे, मुझे थोड़ी शर्म आ रही थी। मैंने देखा कि मेरे जेठ ने पढ़ना बंद कर दिया और मेरे पति की तरफ हैरानी से देखने लगे। ऐसा लग रहा था जैसे वे यकीन नहीं कर पा रहे थे कि मेरे पति मुझे प्यार कर रहे हैं। पहले तो मुझे लगा कि मेरे जेठ को मेरे पति की तरक्की देखकर जलन हो रही है। मुझे ये भी लगा कि वे नहीं चाहते कि मेरे पति मुझे प्यार करें। मैंने एक बात और नोटिस की थी कि जब से मेरे जेठ ने मेरे पति को बाहर नौकरी करने से मना किया था, तब से मेरे पति मुझे ज़्यादा प्यार दिखाने लगे थे। हालांकि वे अभी भी मेरे करीब नहीं आए थे। जब मैं उन्हें करीब आने की बात कहती तो वे कहते कि जो भी हो, पहले भैया को मनाना पड़ेगा।
भैया मान जाएंगे तो मैं तुम्हारे साथ वहां जाकर बहुत समय बिताऊंगा और हम हनीमून पर भी जाएंगे। पति की इन मीठी बातों को सुनकर मैं पिघल जाती थी। लेकिन उस रात जब फिर से मेरे जेठ के कमरे से मेरे पति की चीखने की आवाज आई तो मैं इसे और सहन नहीं कर पाई। मैंने हिम्मत जुटाई और ये देखने चली गई कि मेरे जेठ मेरे पति के साथ ऐसा क्या करते हैं जिससे वे इतने जोर जोर से चीखते हैं और रोते हैं। हालांकि जेठ के कमरे की खिड़कियां और दरवाजे सब बंद थे। मैं जानती थी कि मेरी सास और देवर इस समय अपने अपने कमरे में होंगे और बाहर नहीं आएंगे। मैंने मन में ठान लिया था कि चाहे जो हो, आज मैं ये देख कर रहूंगी कि मेरे पति के साथ जेठ क्या करते हैं। रात के करीब 11 बज रहे थे। मैं कमरे के बाहर एक स्टूल पर चढ़कर वेंटिलेटर से झांकने लगी। जो मैंने देखा उससे मेरा पूरा शरीर डर और सदमे से कांप उठा। मैंने देखा कि मेरे जेठ गर्म लोहे की छड़ से मेरे पति की पीठ और कमर पर दाग रहे थे। कभी उनके बाल पकड़कर खींच रहे थे और कह रहे थे कि तू अगर नहीं सुधरा तो रोज इसी तरह तुझे सजा मिलेगी। ये देखकर मैं इतना डर गई कि स्टूल से गिरने ही वाली थी, लेकिन खुद को संभाल लिया और वहां से भागकर अपने कमरे में आ गई। अपने पति का ऐसा दर्द और तकलीफ देखकर मैं बिस्तर पर बैठकर रोने लगी और मैं मन ही मन सोच रही थी कि मेरे जेठ कितने निर्दयी हैं जो अपने मासूम छोटे भाई के साथ इतना बुरा व्यवहार करते हैं। लगभग आधे घंटे बाद मेरे पति लंगड़ाते हुए कमरे में आए। जैसे ही वो दरवाजे पर पहुंचे मैंने उन्हें जल्दी से पकड़कर बिस्तर पर बैठा दिया। मैंने कहा कि मैंने तुम्हारे भाई की सारी सच्चाई देख ली है। उन्होंने तुम्हारे साथ क्या किया है ये मुझे पता चल गया है। मेरे पति मेरी तरफ हैरानी से देखने लगे और बोले कि तुमने क्या देखा। मैंने कहा कि तुम्हारे भैया तुम्हें गर्म लोहे से दाग रहे थे और तुम्हारे बाल पकड़कर मार रहे थे। तुम्हारे भैया तुम्हारे साथ ऐसा क्यों करते हैं। तब मेरे पति बोले कि यही वजह है कि मैं तुम्हें यहाँ से ले जाना चाहता हूँ। मेरे भैया मुझसे जलते हैं क्योंकि मुझे बाहर नौकरी मिल गई है, लेकिन जैसे भी हो मुझे यहाँ से निकलना ही होगा। मैंने उनसे कहा कि मैं तुम्हारी पीठ पर मरहम लगा देती हूँ। मेरे पति ने तुरंत मना कर दिया और बोले कि तुम्हें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, मैं एक दर्द की दवा खा लूँगा, सब ठीक हो जाएगा। इतना कहकर उन्होंने अपनी जेब से एक प्लास्टिक का छोटा सा पैकेट निकाला और मेरे हाथ में दे दिया। बोले कि इसमें तुम्हारे लिए एक चीज़ है, इसे खोल कर देखो। जब मैंने पैकेट खोला तो उसमें चूड़ियाँ थीं। फिर उन्होंने खुद अपने हाथों से मुझे वो चूड़ियाँ पहनाई। ये देखकर मुझे बहुत खुशी हुई, लेकिन साथ ही पति के दर्द को देखकर मेरा दिल भी दुखी हो रहा था। मैं मन ही मन सोच रही थी कि शायद ये सब वैद्य की दवाई का असर है, जिसकी वजह से मेरे पति अब मुझसे इतना प्यार करने लगे हैं। चूड़ियाँ पहनाने के बाद मेरे पति बोले कि सारा, कल तुम्हें एक काम करना होगा। मैंने कहा कि क्या काम करना है, बताओ। मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ जो मुझे तुम्हारे जैसा पति मिला है। तुम जो कहोगे मैं करने के लिए तैयार हूँ। तब मेरे पति ने कहा कि कल सुबह तुम्हें सबके सामने कहना होगा कि तुम मेरे बच्चे की माँ बनने वाली हो। उनकी ये बात सुनकर मैं थोड़ा हैरान रह गई, क्योंकि उन्होंने तो मुझे अब तक छुआ भी नहीं था। हमारी शादी को 1.5 महीने से भी ज़्यादा हो गए थे, लेकिन घर में ये बात कोई नहीं जानता था। मैंने उनसे पूछा कि जब हमारा कोई रिश्ता बना ही नहीं तो मैं ये बात कैसे कह सकती हूँ। इस पर उन्होंने कहा कि अगर तुम ये बात कहोगी कि तुम गर्भवती हो तो घर के सभी लोग मेरे नौकरी करने के लिए मान जाएंगे और हमें यहाँ से जाने देंगे। उनकी मीठी बातों में आकर मैंने उनकी बात मान ली। अगले दिन सुबह जब सभी एक साथ थे, मैंने सबके सामने कहा कि मैं माँ बनने वाली हूँ। मेरी ये बात सुनकर मेरे जेठ तो कुर्सी से उठकर हैरानी से मेरी ओर देखने लगे। मेरी सास मेरे पास आकर मुझे गले लगाते हुए बहुत खुश हो गई। वहीं मेरे देवर ने मुझसे कुछ कहा जिसका मतलब मुझे बाद में समझ में आया। उस समय मैंने अपने जेठ से कहा कि भैया राज यहाँ से जाना चाहते हैं और वो नौकरी करना चाहते हैं। मैं भी उनके साथ जाऊंगी, उन्हें जाने दीजिए, ये उनका सपना है। मेरी बात सुनकर मेरी सास और मेरे जेठ राज के बाहर नौकरी करने के लिए मान गए और हमें वहां जाने की इजाज़त दे दी। ये अनुमति मिलने के बाद राज इतने खुश हुए कि उनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। मैं भी आंखों में ढेर सारे सपने लेकर बैठी थी कि वहां जाकर मेरा पति मुझे पूरी तरह से प्यार करेगा। एक हफ्ते के अंदर हम ससुराल छोड़कर वहां चले गए। वहां हम एक फ्लैट में रहने लगे। फ्लैट में पहुंचने के बाद मेरे पति ने मुझसे कहा कि सारा, तुम्हें एक बहुत ज़रूरी बात बतानी है। मैंने कहा कि हाँ बोलो। फिर उन्होंने कहा कि यहाँ मेरा एक दोस्त भी नौकरी के लिए आया है, लेकिन उसे कोई रूम नहीं मिल रहा, इसीलिए मैं सोच रहा था कि उसे यहाँ बुला लूँ। पर तुम क्या सोचोगी, इसीलिए मैंने उसे अब तक हाँ नहीं कहा।
अगर तुम कहो तो मैं उसे यहाँ बुला लूँ। कुछ दिनों बाद जब उसे अपना फ्लैट मिल जाएगा तो वो वहाँ चला जाएगा। मैंने उनसे कहा कि इसमें मुझसे पूछने की क्या ज़रूरत है, ये फ्लैट तो काफ़ी बड़ा है, इसमें 3 बेडरूम हैं, एक में हम रहेंगे, एक में तुम्हारा दोस्त और एक खाली रहेगा। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। उस रात मेरे पति अपने दोस्त को लेकर फ्लैट में आए। उनके दोस्त को देखकर मेरे पति इतने खुश थे कि उनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। इस फ्लैट में आने के बाद मैंने अपने पति के चेहरे पर असली खुशी देखी। मैं तो आंखों में सपने लेकर बैठी थी कि आज रात हमारी सुहागरात होगी। रात को जब मेरे पति अपने दोस्त को लेकर घर आए तो रात का खाना खाने के बाद हम अपने अपने कमरे में चले गए। जैसे ही मैं कमरे में पहुंची, मेरे चेहरे पर एक अलग ही खुशी थी, क्योंकि मुझे पता था कि आज हमारे बीच मिलन होगा। तभी मेरे पति मेरे पास आए और बोले कि तुम्हारे लिए आज मैं तुम्हारी पसंद की एक चीज़ लेकर आया हूँ। फिर उन्होंने एक बॉक्स से बालूशाही निकाला। मुझे बालूशाही बहुत पसंद थी, इसीलिए मैं उसे देखकर बहुत खुश हो गई। उन्होंने अपने हाथों से मुझे बालूशाही खिलाया। बालूशाही खाते ही मेरा सिर बहुत भारी हो गया और कब मैं बिस्तर पर लेट गई, मुझे पता ही नहीं चला। सुबह उठने पर मैंने देखा कि वो नहा चुके थे और ऑफिस जाने के लिए तैयार हो रहे थे। मैं जल्दी से उठी और उनसे पूछा कि कल रात मैं कब सो गई थी। वो हंसते हुए मेरी तरफ देखकर बोले कि मैं तो तुम्हारे लिए सारी रात जाग कर बैठा था, लेकिन तुम तो खर्राटे लेकर सो रही थी। मैं ये सुनकर उदास हो गई और जल्दी जल्दी उठकर उनके लिए नाश्ता बनाने लगी। नाश्ता करने के बाद मेरे पति और उनके दोस्त ऑफिस चले गए। उस रात जब वो घर लौटे तो मैंने सोच लिया था कि मैं अब हर हाल में जाग कर रहूंगी और सोऊंगी नहीं। लेकिन उस दिन भी वो मेरे लिए बालूशाही लेकर आए। उन्होंने फिर अपने हाथों से मुझे खिलाया। बालूशाही खाते ही मैं फिर से गहरी नींद में चली गई। इसी तरह कई दिन बीत गए। हर दिन वो मेरे लिए बालूशाही लाते और मुझे रात में अपने हाथों से खिलाते। कुछ दिनों बाद मुझे समझ में आया कि इस बालूशाही में कुछ गड़बड़ है, जिसकी वजह से मैं गहरी नींद में सो जाती हूँ। एक रात जब उन्होंने हमेशा की तरह मुझे बालूशाही खिलाया, तो जैसे ही मैंने उसे मुंह में लिया, मैंने उनसे कहा कि मुझे बाथरूम जाना है। मुंह में बालूशाही लिए मैं बाथरूम में चली गई। वहां जाकर मैंने चुपचाप उसे अपने मुंह से निकालकर वॉश बेसिन में फेंक दिया और कुल्ला करके बाहर आ गई। बाहर आकर मैं बिस्तर पर लेट गई और सोने का नाटक करने लगी। मेरे पति ने सोचा कि मैंने बालूशाही खा लिया है। वो मेरे पास आए और मेरे शरीर को हाथ लगाकर चेक किया कि मैं सो रही हूँ या नहीं। जब मैंने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी तो उसने समझ लिया कि मैं सो गई हूँ। फिर वो चुपचाप दरवाज़ा बंद करके बाहर निकल आया। उसके बाहर जाने के 5 से 10 मिनट बाद मैं भी चुपचाप कमरे से बाहर निकल आई। बाहर आकर मैंने देखा कि उसके दोस्त के कमरे से आवाज़ आ रही थी। तब मैं धीरे धीरे बिस्तर के पास जाकर दरवाजे पर हल्का सा हाथ लगाया और महसूस किया कि दरवाज़ा अंदर से बंद नहीं था। फिर मैंने हिम्मत करके दरवाजे को थोड़ी सी झांकी से खोला और जो देखा वो देखकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मैंने कभी ऐसा कुछ नहीं देखा था और ना ही सुना था। मैंने देखा कि मेरा पति और उसका दोस्त आपस में संबंध बना रहे थे, बिल्कुल उसी तरह जैसे पति पत्नी करते हैं। ये देखकर मेरे हाथ पैर कांपने लगे। मेरे हाथों से वहाँ जो फूलदान रखा था वो गिर पड़ा। तब मेरे पति और उनका दोस्त बिस्तर से उठकर चादर लपेटकर बाहर निकल आए। मैं वहीं खड़ी होकर सिर पकड़े बैठ गई और मेरी आंखों से आंसू गिरने लगे। मैं फिर उठकर पति का कॉलर पकड़कर कहने लगी कि ये क्या है। तब वो शर्मिंदा होकर मुझसे कहता है कि मैं लड़कों को पसंद करता हूँ, मुझे लड़कियों से कोई दिलचस्पी नहीं है, ये मेरा बॉयफ्रेंड है, मैं इसे चाहता हूँ और ये भी मुझे चाहता है। हम दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते, इसीलिए हर रात मैं तुम्हें सोने की दवा देता था ताकि तुम सो जाओ और मैं अपने दोस्त के साथ समय बिता सकूं। हम दोनों शादी भी करना चाहते थे, लेकिन जब मेरे परिवार को ये पता चला तो मेरे भाई ने मुझे हर दिन मारा। इसीलिए उन्होंने मुझे यहाँ काम करने की इजाज़त नहीं दी। लेकिन मैं तुम्हें अपनी मीठी बातों में फंसाकर घर वालों को राज़ी करवा देता था। इसीलिए मैंने तुम्हें वो झूठ बोलने को कहा था कि तुम प्रेग्नेंट हो, क्योंकि मुझे पता था कि अगर घर वाले ये सुनेंगे तो वे समझेंगे कि मैं बदल गया हूँ। राज फिर कहता है कि मैं तुम्हारा जीवन बर्बाद नहीं करना चाहता था। मैंने कभी भी तुम्हें शादी करने के लिए नहीं कहा था। मैं सिर्फ अपने भाई से डरकर तुमसे शादी करने के लिए मजबूर हुआ था। मेरे भाई ने सोचा था कि शादी के बाद मैं सुधर जाऊंगा, लेकिन जब भाई को पता चला कि शादी के बाद भी मैं अपने दोस्त के साथ रिश्ता रखता हूँ तो वो हर दिन मुझे टॉर्चर करने लगा।
लेकिन चाहे वो मुझे जितना भी टॉर्चर करे, मैं अपने दोस्त को छोड़ नहीं सकता। मैं अपनी ज़िंदगी उसके साथ बिताना चाहता हूँ। राज फिर मुझसे हाथ जोड़कर कहता है कि मुझे माफ़ कर दो सारा, मैं तुम्हें कभी भी सुख नहीं दे सकता, मैं तुम्हें कभी भी प्यार नहीं दे सकता। अगर तुम मेरे साथ रहोगी तो तुम कभी खुश नहीं रह सकोगी। मैं रोते हुए राज से कहती हूँ कि ये तुम्हारी गलती नहीं है, मेरी किस्मत ही खराब है। ये कहकर मैं उसी रात अपना बैग लेकर अपने पिता के घर की ओर चली गई। घर जाकर मैंने सभी को सच बता दिया और कहा कि इसमें राज का कोई दोष नहीं है। उसने कभी भी मुझसे शादी करने की इच्छा नहीं जताई। उसके घर वालों ने मेरी शादी जबरदस्ती करवा दी थी। मेरे पिता ने तब मेरी सास को फ़ोन करके कहा कि इस तरह किसी को ज़बरदस्ती शादी नहीं करनी चाहिए और तुम्हारी वजह से मेरी बेटी का जीवन बर्बाद हो गया। इस घटना के बाद मैं बहुत बड़े डिप्रेशन में चली गई थी। मेरी छोटी मासी के घर एक लड़का था जिसका नाम गोपाल था। वो पहले से ही मुझे पसंद करता था। जब उसे ये पता चला कि मेरा तलाक हो चुका है तो उसने हमारे घर रिश्ता भेजा। मेरे पिता ने उसे पसंद किया क्योंकि वो खुद मुझसे शादी करने के लिए तैयार था। इसीलिए मेरे पिता ने कोई आपत्ति नहीं जताई। राज से तलाक होने के 2 साल बाद मैंने गोपाल से शादी की। आज 10 साल हो गए हैं और हमारे 2 बच्चे हैं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जैसे हमारी शादी सिर्फ 1 महीने पहले ही हुई हो। प्रेम कभी ज़बरदस्ती नहीं होता और कभी किसी को ज़बरदस्ती किसी रिश्ते में नहीं डालना चाहिए। ये दोनों के लिए हानिकारक होता है। जो रिश्ता दिल से होता है वो कभी भी ज़बरदस्ती नहीं हो सकता। इसीलिए मेरी राय है कि जिसे जो पसंद हो उसे उसी के साथ खुश रहने देना चाहिए। ये कहानी समाप्त होती है दोस्तों। आपको मेरी कहानी कैसी लगी कृपया कमेंट में बताइए। मैं आपके सभी कमेंट्स का जवाब देने की कोशिश करूँगी। अगर आपको कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दें ताकि अगली कहानी सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।